رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول: الصيام أي ربي منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني. يقول القرآن: منعته النوم فشفعني فيه فيشفعان. سب سے پہلے ہم اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہیں، کیونکہ ہمارا قرآن جو ہے وہ شکر ہی سے شروع ہوتا ہے، الحمدللہ رب العالمین، اللہ کی تعریف سے، اللہ کے شکر سے. جو شکر کرنے والے ہیں، اللہ رب العزت فرماتے ہیں: لئن شکرتم لازیدنکم، جب تم شکر کرو گے تو لازیدنکم، ہم تمہیں زیادہ دیں گے. ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اور جب تم کفر کرو گے، نہ شکری کرو گے، تو ہمارا عذاب بڑا سخت ہے. اللہ رب العزت نے قرآن حکیم میں ایک بستی کی مثال بیان فرمائی ہے: وضرب اللہ مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة. اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ایک بستی تھی، کانت آمنة مطمئنة، اس کے رہنے والے بڑے اطمینان کے ساتھ رہ رہے تھے، کھانا بھی تھا، امن بھی تھا، چین بھی تھا، سکون بھی تھا، ہر چیز اویلیبل تھی، کوئی کسی قسم کی پرابلم نہیں تھی. کانت آمنت مطمئنت یأتیہا رزقہا، ہم نے انہیں ہر طرف سے رزق عطا کر رکھا تھا. رزق سے صرف کھانا مراد نہیں ہوتا، جتنی بھی ضروریات زندگی ہیں وہ ساری اس کے اندر شامل ہوتی. الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جو ہم نے آپ کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں، وہ مال کی صورت میں ہو، وہ کپڑے کی صورت میں ہو، کسی بھی صورت میں ہو، جو کچھ ہم نے آپ کو علم دیا ہے، طاقت دی ہے، مال دیا ہے، کوئی بھی چیز ہم نے آپ کو دی ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں. تو اللہ رب العزت نے ان رہنے والوں کو ہر چیز عطا کر رکھی تھی. یأتیہا رغدم من کل مکان، ہوا ایسے کہ فکفرت بانعم اللہ، انہوں نے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی. اللہ کی نعمتوں، جو اللہ تعالیٰ نے ان کو نعمتیں عطا کر رکھی تھی، کھانے کی لائن سے، پینے کی لائن سے، امن کی لائن سے. امن بھی سب سے بڑی چیز ہے. اگر انسان کے پاس مال ہو، دولت ہو، جی کوٹھی کار ہو، امن نہ ہو تو کوئی فائدہ نہیں ہوتا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب خانہ کعبہ کی تعمیر کی تو ایک دعا بھی مانگی: ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع. اس کے اندر آتا ہے کہ یا اللہ اس قوم کو کھانے بھی عطا فرما، لیکن سب سے پہلے فرمایا ھذا بلدن آمنا، اس جو شہر ہے اس کو امن عطا فرما. امن جو ہے وہ سب سے بڑی چیز ہے. آج ہمیں غزہ کے اندر پتہ چل رہا ہے کہ امن بے امنی ہے، تو آج کیا حال ہے. کھانا اگر ہوگا بھی اور اگر امن نہ ہو تو ساری زندگی بیکار. فکفرت بے انعم اللہ، جب انہوں نے اپنے نبی اللہ کی رحمتوں کی، نعمتوں کی ناشکری کی، فأذاقہ اللہ لباس الجوع، اللہ رب العزت نے انہیں بھوک کا لباس پہنا دیا. کھانے کی جگہ اللہ رب العزت نے ان کو بھوک کا لباس پہنا دیا. دیکھیں، کوئی آدمی کسی جگہ جل رہا ہو، اس جگہ پر آگ لگی ہو، تو اس کا جو ہے وہ دھواں اور اس کی تپش آدمی کو پہنچتی ہے، لیکن کسی آدمی کو اگر کپڑے ہی آگ کے پہنا دیے جائیں تو کوئی اس کی باڈی کا اور جسم کا کوئی حصہ اس سے بچ نہیں سکتا. تو فأذاقہ اللہ لباس الجوع، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ان کو
भूख का लिबास बना दिया, वल खौफ और अमन की जगह खौफ उन पर तारी हो गया, खाने की जगह क्या किया भूख और अमन की जगह खौफ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन पर तारी कर दिया। लिबास अल जू वल खौफ बिमा कानू यसनाउन, इसके सबब जो वो लोग किया करते थे। तो कहने का मकसद ये है कि जो लोग अल्लाह की नेमतों की शुक्रिया अदा करते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत उन्हें और देते हैं, और जो नाशुक्री करते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको उसका सख्त अजाब उनके लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तैयार कर रखा। तो शुक्र जो है वो ज़ुबान से भी अदा करना है और अपने रवैये से भी शुक्र अदा करना है। शुक्र के एक माने ये भी हैं कि जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नेमतें इंसान को दी हैं उन नेमतों का सही इस्तेमाल करना ये शुक्र है, और उनका गलत इस्तेमाल करना ये अल्लाह ताला की नाशुक्री है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आँखें दी हैं, इनका सही इस्तेमाल ये शुक्र है, और इनका गलत इस्तेमाल करना ये नाशुक्री है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किसी को ताकत दी है, बहादुरी की ताकत दी है, अगर वो उसको सही तौर पर किसी मजलूम की मदद के लिए इस्तेमाल करता है तो ये अपनी ताकत का शुक्र अदा कर रहा है। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत को ताकत दी है तो जो आदमी गुजरता है उसको मुक्के लगा जाता है, हर आदमी के साथ लड़ने के लिए तैयार है, क्यों उसके पास ताकत है, असला है, है जी, और जो उसको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दिया हुआ है माली तौर पर, जानी तौर पर, या उसके पास असली की ताकत है, हुकूमत की ताकत है, जब वो उसको इस्तेमाल करता है तो वो क्या होता है, वो नाशुक्री के अंदर अगर वो सही इस्तेमाल करता है तो शुक्र है, अगर गलत इस्तेमाल करता है तो नाशुक्री है। तो सबसे पहले तो हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत का शुक्र अदा करना है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें रमज़ान मुबारक के अंदर रोज़े रखने की, नमाज पढ़ने की, कुरान की तिलावत सुनने की अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें तौफीक अता फरमाई। पिछले साल हमारे साथ कितने लोग थे वो चले गए, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें इस साल ये फिर मौका अता फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें ये मौका अता फरमाया, हमने खड़े होकर कुरान सुना, फ़करा उमा तयसर मिनल कुरान, जितनी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें तौफीक दी हम कुरान को सुनते रहे। ये कुरान जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं यशफ़ान लिल अब्द यौमल क़िया, ये कुरान जो है क़यामत के रोज़ इंसान के लिए सिफारशी होगी, कुरान भी सिफारशी होगा और साहब कुरान भी जो हाफिज़ कुरान है ये भी सिफारिश करेगी, कुरान भी सिफारिश करेगा और हाफिज़ कुरान भी ये भी सिफारिश करेगा। हाफिज़ कुरान के मतलब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया कि ऐसे ख़ानदान के अंदर ऐसे 10 लोग जिन पर जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हाफिज़ कुरान को कहेंगे कि तुम इनकी सिफारिश करो हम इनको जन्नत के अंदर दाखिल करें। सुभान अल्लाह। और फरमाया हाफिज़ कुरान के जो वालदैन हैं फरमाया उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कल क़यामत के रोज़ ऐसा ताज पहनाएंगे जिसकी रोशनी सूर्य और चाँद से ज़्यादा। ये हाफिज़ कुरान के जो वालदैन हैं उनका एजाज़ है। और फरमाया कि उसके बाद जो हाफिज़ कुरान है, ये जो हाफिज़ कुरान है इसके लिए क्या एजाजात हैं, फरमाया हाफिज़ कुरान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएंगे हाफिज़ साहब कुरान पढ़ें और जन्नत के जीने चढ़ते हैं, कुरान पढ़ें वरतिलिल कुरान तरतीला, जैसा तुम कुरान दुनिया के अंदर तिलावत किया करते थे और यहाँ भी तिलावत। और हदीस शरीफ के अंदर आता है कि हुफाज की तिलावत से पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कल क़यामत के रोज़ हिसाब किताब से पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबसे पहले हुफाज को कहेंगे आज मैं तुम्हें कुरान सुनाता हूँ। सुभान अल्लाह। हुफाज से पहले उनके हाफिज़ो सारे सामने आ जाओ, तुम कुरान दुनिया के अंदर सुनाते रहे हो मुशक्कत उठाते रहे हो ये कोई मामूली चीज़ नहीं है, आप लोग पीछे खड़े होते हैं और सो भी जाएं ध्यान किसी और तरफ भी होए कोई मसला नहीं है, 8 पढ़ के चले जाएं 4 पढ़ चले जाएं, हफाज़े कुरान जो हैं वो आगे खड़े होते हैं
एक एक जबर और पेश का ध्यान रखना पड़ता है, उन पर बड़ा बोझ होता है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाएंगे ये हुफाज़े कराम का तुम क्या, तुम अपने दुनिया के अंदर कुरान सुनाते रहे हो और थके हुए आज मुझसे कुरान सुनते। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान कराम कुरान हकीम की तिलावत फरमाएंगे, अर्रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसानों को इतनी इतनी खूबसूरत आवाज़ दी, कारी अब्दुल बासित साहब अब्दुल समद अल्लाह ताला उनकी कब्र पर करोड़ों रहमतें नाज़िल फरमाएं। वो जब कुरान पढ़ते थे पता चलता था कुरान अभी उतर रहा है। अब मैं पिछले साल उनकी कब्र पर हम गए थे मिस्र के अंदर, वहाँ फातिहा भी पढ़ी। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको कितनी इज्जत दी, वो कुरान पढ़ते थे और पता चलता था कुरान अभी उतर रहा है। तो ये एक इंसान की आवाज़ है, तो जब अल्लाह रब्बुल इज्जत कल खुद सूरह रहमान की तिलावत करेंगे तो क्या समझ। उसके बाद तिलावत करने के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत हुफाज़ को कहेंगे, कहते हाफिज़ो सारे इधर आ जाओ, अब बारी बारी तुम मुझे कुरान सुनाओ, पहले मुझसे कुरान सुनो, अब तुम बारी बारी कुरान सुनाओ। वो कुरान एक एक हाफिज़ आता जाएगा, जैसे जो तकरीब असनाद होती है ना, जब किसी को मेडल मिलने होते हैं संदे मिलनी होती हैं, तो वो भी बारी बारी भाई फलां का बच्चा आ जाए, हाँ जी नाम लेकर बुलाया जाएगा, फलां हुफाज़ के जो बेटा है फलां हाफिज़ों का वालिद है और जो हाफिज़ है वो आगे आ जाए, उसका नाम लिया जाएगा, उसको कहा जाएगा हाँ भाई हाफिज़ साहब आप तिलावत करो। हुफाज़ कराम जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह शुरू करेंगे, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाएंगे कुरान को पढ़ते जाओ जिस तरह तुम कुरान दुनिया के अंदर पढ़ते रहे और जन्नत के सीने चढ़ते जाओ, और जहाँ पर यह कुरान ख़त्म होगा वहाँ तुम्हारा मुकाम। तो हुफाज़ को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको भी इजाज़ दिया और उनके वालदैन को भी इजाज़ दिया और उनके ख़ानदान वालों को भी इजाज़ दिया। ऐसे बंदे हाफिज़ साहब को कहेंगे हाफिज़ साहब इधर आए, 10 बंदे आप चूज़ कर लें, किस किस हाफिज़ साहब की खिदमत किया करें, हो सकता है कल हाफिज़ साहब वहाँ खड़े हों और आपको उनकी ज़रूरत पड़ जाए, तो अगर आपने खिदमत की होगी तो वो कहेंगे ना कि हाँ जी इंशाल्लाह मैं आपकी सिफारिश करता हूँ, तो कहेंगे भाई जिसने नहीं कि भाई आप उधर हो जाए, अब भाई इन्होंने की थी इनको आगे ले आए। तो हाफिज़ साहब जो हैं वो उनको मौका दिया जाएगा कि भाई आप इनमें से चूज़ करें कि जिसको आप पसंद करेंगे, वो आपका परवाना तो जाने का उस तरफ है, आप हाफिज़ साहब की सिफारिश है तो इनको अल्लाह ताला जन्नत के अंदर वो दाखिल कर रहे हैं। तो कुरान भी सिफारिश कर यशफा फरमाया कि कुरान भी सिफारिश करेगा और हाफिज़ कुरान भी सिफारिश करेगा, ये कुरान वाले कुरान का एजाज़ है और हाफिज़ कुरान का भी एजाज़ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें भी हुफाज़ के साथ मोहब्बत नसीब फरमाए, प्यार नसीब फरमाए। हुफाज़ के साथ जो प्यार है और जो मोहब्बत है ये कुरान की वजह से है, अगर कुरान के सीने में है तो इस वजह से कुरान हुफाज़ की इज्जत है। और ये देखिए सारी ये रौनक, ये सारा ये जो महफल लगी हुई है ये कुरान की नस्बत की वजह से, अगर कुरान ना पढ़ा जाता हो, देखो अपना रमज़ान के अलावा इशा पढ़ते हैं लोग अपने अपने घरों पर चले जाते हैं, लेकिन तरावी जो नमाज रमज़ान के मुबारक के अंदर कुरान की वजह से ये सारी मस्जिदों के अंदर रौनक, पूरी दुनिया के अंदर हुफाज़ कुरान जो है वो मसाजिद के अंदर बैठे हुए हैं और खड़े हैं और कुरान की तिलावत कर रहे हैं, तो कुरान की तिलावत की वजह से मसाजिद के अंदर रौनक है, लोग बैठे हुए हैं इंजॉय भी कर रहे हैं लुत्फ भी उठा रहे हैं। और ये तो इलाहा है, कुरान का पढ़ना भी सवाब और कुरान का सुनना भी सवाब, हाफिज़ साहब को भी सवाब मिल रहा है और आपको सुनने का भी सवाब मिल रहा है। आपको इसका पता ही नहीं है कि कुरान को सुनने का फरमाया कि कुरान का एक हरफ पढ़ने से 10 नेकियाँ मिलती हैं, अलिफ लाम मीम, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि ये एक हरफ नहीं है ये 3 हरफ है, अलिफ उन हरफ उन लाम उन हरफ उन मीम उन हरफ उन, हर हरफ के बदले अल्लाह रब्बुल इज्जत 10 नेकियाँ अता फरमाता है। और फरमाया कि रमज़ान मुबारक के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत हर नेकी को 70 गुना बढ़ा देता है। वो जब कुरान हुफाज़े कराम कुरान पढ़ते हैं उनको पढ़ने का सवाब मिलता है और आपको उसके सुनने का सवाब मिलता है, तो ये जरिया हुफाज़े कराम बने हैं आपकी नेकियों का जरिया बने, आपको उन्होंने नेकियां अता की, जब आपने सुना है तो आपके जो अकाउंट के अंदर भी नेकियां जो है ना अल्लाह रब्बुल इज्जत ने डाल दी कुरान के सुनने की। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें हमको जो ये तौफीक अता फरमाई है
जो हमने कुरान सुना है, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे पढ़ने को और आपके सुनने को कबूल फरमाए। इसके अंदर कोई गलती कुताही हो अल्लाह ताला माफ़ फरमाए। अल्लाह ताला आइंदा साल भी हमें दोबारा इसी तरह मिल बैठ कर और इसी तरह कुरान पढ़ने की और कुरान सुनने की तौफीक अता फरमाए। तो आखिर दुआ।